हेलो दोस्तों, मैं फुल्की आपका अपने ब्लॉग में स्वागत करती हूँ और ये है सुबह का टाइम। तो आप सभी को गुड मॉर्निंग। और मैं सुबह सुबह एकदम से रेडी हो गई हूँ, मतलब नहा धो के ना। फिर उसके बाद रेडी होने के बाद मैं, मम्मा और पापा, हम लोग सब कोई मिल के पिकनिक जा रहे हैं। और भी बाकी लोग हैं, हम लोग 3 ही लोग नहीं जा रहे हैं। पापा के जो ऑफिस में है ना, पोस्ट ऑफिस वाले, जितने पापा, चाचू और बुआ लोग, बड़े पापा, चाचू और बुआ लोग, वो लोग भी जा रहे हैं। तो कुछ लोग मतलब कार में जा रहे हैं, कुछ लोग बाइक में जा रहे हैं, मतलब सब अपनी अपनी सुविधा से जा रहे हैं। और ना अच्छा लग रहा था, पता है, इतना मस्त मस्त मैं ना हरा हरा पेड़ पौधा देखी। और ना कुछ जगह पे ऐसे देखी ना कि वो जो धान है ना, उसको ढेरी ढेरी बना के रखे थे ऐसे खेत में। वो पहले हरा हरा था, फिर अभी पीला हो गया, पक गया बोले उसको। फिर उसको ना काट के ऐसे रखे थे और उसको इकट्ठा करके ना अब घर लेके जाएंगे, फिर उसे चावल बनेगा। ऐसा तो मम्मी बता रही थी और पापा भी बता रहे थे। फिर ये भी बता रहे थे कि दादू लोग भी वहाँ गांव में ऐसा ही कर रहे होंगे, ऐसा करके। फिर बीच में ना ये जो पौधा है वो जटिंगी का है। तो मम्मी को अच्छा लगा, अब सरसों तो मिला नहीं। तो फिर अब मेरा फ़ोटो, मेरा और पापा का फ़ोटो वहाँ ली। उसके बाद ना ये बीच में ना हम लोग सब कोई नाश्ता के लिए रुके थे। अब मैं यहाँ बड़ी मम्मा के पीछे पीछे हो रही हूँ, यहाँ पर दीदी भैया भी हैं। और यहाँ नीनी दीदी उधर वापस जा रही थी। तो बड़े पापा बोले उधर बहू आ रहा है, ऐसा करके। तो फिर नीनी दीदी वापस आ गई। और देखिए नीनी दीदी पूरा दौड़ रही है। अब ये देखिए बड़े पापा के पास वापस आ रही है। फिर हम लोग नाश्ते का वेट कर रहे थे और हम लोग तो पहुंच गए थे। और ना मतलब नाश्ता नहीं आया था। और ये देखिए यहाँ पर कितना तेज पानी आ रहा है, मतलब है तेज। अच्छा यहाँ पर ना मतलब क्या बोलना जी, घूमने आते हैं लोग। और देखिए नाश्ता आया, मैं आपको पूरा नाश्ता भी नहीं दिखाई, पूरा खाली डब्बा का फोटो ले रही हूँ। और ये देखिए बड़े पापा मैं समोसा खा रहा हूँ, ऐसा करके दिखा रहे हैं। और सब कोई हम लोग नाश्ता कर रहे थे और यहाँ व्यू का मज़ा भी ले रहे थे, अच्छा लग रहा था। लेकिन हम लोगों का ये डेस्टिनेशन नहीं है ना, हम लोग इससे और आगे जाएंगे। इसलिए हम लोग रेडी हो गए। अब सभी को अपनी बाइक में निकल गए हैं, बड़े पापा लोग कार में निकल गए हैं। और हम लोगों को हम लोग भी स्कूटी में आ गए हैं। और बड़े पापा हम लोग को कार में बिठाए थे। लेकिन ना मम्मा को वीडियो बनाना था ना, क्योंकि वो मेरी असिस्टेंट है। तो इसीलिए फिर हम लोग कार में नहीं गए और फिर इंजॉय करते करते ऐसा जा रहे थे। और पता है, इतना ना सुबह में ठंडी लग रहा था और दोपहर में धूप जो बहुत लग रहा था, धूप ना बहुत ज़्यादा लग रहा था। तो ऐसा लग रहा था कि ना ठंडी नहीं लगेगा। तो बुआ लोग जो थे ना और चाचू लोग भी, कुछ लोग थे ना, ऐसा ही बस ना शर्ट पैंट में आ गए थे, है ना। स्वेटर कोई भी नहीं पकड़ा था। लेकिन सच्ची बताऊं, शाम को ना बहुत ठंडी लग रहा था। सब कोई ना इतना भगाए गाड़ी को, पहुंचे भी नहीं, मतलब हम लोग नहीं पकड़ पाए। और फिर ये डेस्टिनेशन पहुंचने से पहले सब कहाँ हो ऐसा करके पता कर रहे हैं बड़े पापा, क्योंकि बड़े पापा है ना, तो सबको समेट के चल रहे हैं। और ये हम लोग अपने डेस्टिनेशन में पहुंचने से पहले बस रास्ता हम लोग लग गए हैं, ऐसे ही बोलते हैं ना। और ये देखो एक जगह पे वो क्या बोलते हैं इसको, यहाँ पर ना पैसे ले रहे थे। यहाँ वो बैरियर टाइप से लगाए हुए हैं। और फिर जो टू व्हीलर फोर व्हीलर जो भी आते जाते हैं ना, सबका ऐसा पैसा लेते हैं। फिर उसके बाद वहाँ पैसा देने के बाद हम लोग आगे बढ़े। एक्चुअली हम लोग ना मयाली आए हैं। ये देखिए मयाली का पूरा ये पानी, और सामने में ना वो मध्य पहाड़ है। और पूरा यहाँ पर ना बोटिंग वगैरह सारा चीज़ होता है। लेकिन अभी तो हम लोग पिकनिक मनाने आए हैं, तो बस हम लोग जा रहे हैं। अब पापा ना पता नहीं क्या देख रहे थे, यहाँ पर मतलब दूसरे जगह में लेके आ गए थे। और ये जो टेंट वगैरह लगा है ना, यहाँ पर जसपुर जम्बू रिंग हुआ था एक दिन पहले तक चल रहा था, लेकिन आज नहीं। और ये जो बैरियर लगा ना, वहाँ पर ही पैसे ले रहे थे। फिर ये बड़ी मम्मी देखिए
यहाँ पर ऐसा ना मतलब पूरा खुला मैदान था, फिर बस जगह ढूँढ रहे थे कि कहाँ पर हम लोग खाना बनाएँगे ऐसा करके। फिर एक पेड़ के नीचे ना 2 चूल्हा बना हुआ था, तो हम लोग कोई एक्स्ट्रा मेहनत नहीं किए पूरा। और ये जो चाचू लोग हैं ना, ये लोग ना लकड़ी लेने गए हैं। तो चाचू और बुआ लोग कुछ-कुछ लकड़ी ऐसा जुगाड़ किए, उसके बाद हम लोग खाना बनाना शुरू कर दिए। उस तरफ में पनीर बन रहा है जो वेज खाते हैं और इस तरफ में नॉन-वेज बन रहा है जो नॉन-वेज खाते हैं। और चावल तो पक चुका है पहले से ही और सलाद भी कटा था। और बड़ी मम्मा तो एकदम वैरायटी पे वैरायटी बनाते जा रही थी। चटनी भी बनाई थी, फिर पापड़ भी भूने थे। और ये देखो दूर में ना ये जो बुआ है ना, मैं पानी खेल रही थी तो पानी खिला रही थी और आना ही नहीं चाह रही थी। मैं खूब खेल रही थी, खूब खेल रही थी। मेरा बस चले तो मैं पानी में नहाने घुस जाती, लेकिन मैं डूब जाती ना, छोटी हूँ, मेरे को तो तैरना भी नहीं आता है। तो इसीलिए क्या बोलना चाहिए, मेरे को वापस ले आए। और ये देखो पानी का जो वेव है, बहुत प्यारा लग रहा था। ऐसा मम्मा व्यू ली 2-3, मतलब ऐसा बहुत सुंदर लग रहा था। मतलब इधर पे बड़ा सा पानी का क्या बोलेंगे इसको, डैम है ना। और डैम ठीक ही है, डैम ही है। और ये देखिए टेस्टी सा खाना। और यहाँ पर सभी कोई खाना खा रहे हैं, मतलब वेज वाले उधर बैठे हैं, नॉन वेज वाले इधर बैठे हैं। और बस अब क्या है, वो सभी कोई मिल के बनाए थे ना, तो सब चीज़ बहुत टेस्टी बना था। इतना टेस्टी बना था कि क्या ही बताऊँ, मतलब मज़ा आ गया था। फिर लेकिन ना यहाँ पर एक चीज़ मम्मा नोटिस करी, लोग यहाँ पिकनिक मनाने आते हैं, बहुत अच्छा करते हैं, अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पर ये बॉटल्स वग़ैरह फूटा हुआ था, मतलब किसी के पैर में लग गया, तो अच्छी बात थोड़ी ना है। तो इस तरीके से नहीं करना चाहिए ना लोगों को, लेकिन क्या करेंगे, ये गलत बात है। और ये देखिए जब ना बोटिंग हो रहा था ना, तो ये जो वेव है ना बड़ा प्यारा लग रहा था, तो बस मम्मा इसका भी वीडियो ले ली और बहुत ही प्यारा लग रहा था ये। हम लोग का ऑलमोस्ट पिकनिक ख़त्म हो गया था और इसके बाद हम लोग का प्लानिंग था अंदर पे, मतलब जो मेन हो रहा था ना जहाँ पर बोटिंग वगैरह, वहाँ जाने का। तो हम लोग पहले पहुँच गए थे, तो पापा यहाँ पर टिकट ले रहे थे और यहाँ पर ना बहुत सारा खिलौना भी था, पता है। फिर ना मैं खरीदने के लिए बोल रही थी पापा को, तो पापा तो नहीं खरीद दिए, एक भी नहीं खरीद दिए, पता है। फिर क्या करती, नहीं खरीदी है तो मैं चुपचाप थी, रोती तो मार खाती ना, इसीलिए फिर नहीं की। और फिर उसके बाद हम लोग अंदर चले गए थे और यहाँ पर ना झूला भी था और बहुत कुछ था, तो मैं झूला झूली थी। और ना उस दिन बहुत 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 सारे लोग आए थे ऐसे घूमने के लिए। और हम लोग तो फ़िलहाल वो क्या बोलते हैं उसको, नौका विहार के लिए जा रहे हैं ना, तो यहाँ पर जो पानी था ना, उसको मैं देख के इतना खेल रही थी, इतना खेल रही थी कि ना मम्मा का जूता गीला हो गया था यहाँ पर। और मेरा भी कपड़ा गीला हो गया था, मैं पूरा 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 भीग गई थी। और फिर यहाँ पर ना हम लोग क्या वोटिंग करना था ना हम लोगों को, तो हम लोग बस अब यहाँ पर वेट कर रहे थे। यहाँ दूसरे लोग अपना रेडी हो रहे थे और यहाँ पर मैं, पापा और चाचू, बुआ लोग, बहुत सारे लोग वेट कर रहे हैं यहाँ पर, मतलब ऐसे बैठे हुए थे। और मम्मा वीडियो बना रही थी और है ना ऐसा लग रहा था हम लोग वेट कर ही रहे हैं, कर ही रहे हैं, हम लोग की बारी ही नहीं आ रही है, ऐसा लग रहा था। फिर ना यहाँ पर ऐसा सुविधा भी है कि आप ना मतलब वोटिंग कर रहे हो, उसका वीडियो बना सकते हो, उसके कुछ-कुछ चार्जेस लगेंगे, फ़ोटो, वीडियो सब बना सकते हो ऐसा करके। तो ये देखिए अब हम लोग वोटिंग करने के लिए वो बिल्कुल हम लोग का जो वोट आ गया है। और फिर सब कोई लाइफ़ जैकेट पहन रहे हैं। एक जैकेट मेरे को भी मिला था, मगर वो बड़ा हो गया था, तो मैं छोड़ दी, मैं नहीं पहनी। बाकी सब कोई पहन रहे थे। यहाँ नीनी दीदी क्यूट लग रही है। इन पीछे से ये देखिए, अब ये अंकल वोटिंग शुरू कर दे रहे हैं, मतलब
गए थे हम लोग और ये शुरू हो गया, हम लोग वीडियो लिए। फ़ोटो लेना था मगर वीडियो हो गया। अब बातों ही बातों में ना वहाँ बोटिंग करने के बाद प्लान बना कि हम लोग वो जो बड़ा वाला गुब्बारा होता है ना हॉट एयर बलून, वो देखने जाएंगे। मगर ना हम लोग को एग्जैक्ट प्लेस नहीं पता था, तो हम लोग एक ही जगह पे ना इतना ज़्यादा इधर उधर घूम रहे थे कि मैं क्या ही बताऊँ। अब एक बार तो ऐसा हो गया था कि मैं पापा और मतलब मम्मा, बस हम लोग एक ही बाइक पे पूरा वापस आ गए थे। फिर उसके बाद ना फ़ोन किए पापा, बड़े पापा लोगों को, फिर पूछे कि आप लोग कहाँ हैं? तो हम लोग तो पीछे पे हैं। फिर उसके बाद हम बहुत ढूँढे, फिर ये देखिए, ये हॉट एयर बलून है, जिसको ना वो मतलब धीरे-धीरे करके मतलब जो हॉट एयर से ना ऐसा फुला रहे हैं। तो मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखाती हूँ, मतलब ऐसा बात करूँगी और दिखा रही हूँ, है ना? मैं भी जा के देख रही थी और यहाँ पर देखो नीनी दीदी भी सामने में ऐसे जाके देख रही है। और फिर ऐसा ना बड़े पापा मज़ाक कर रहे थे, हम लोग नहीं देखे हैं, जशपुर वाले हैं, इसीलिए मतलब देख रहे हैं, ऐसा करके बोल रही थी। फिर ना मतलब बहुत टाइम लगा पता है इसको फूलने में, है भी काफ़ी बड़ा। और ये देखिए बहुत मतलब करीबन 1 डेढ़ घंटा, सॉरी डेढ़ घंटा तो नहीं लगा, मतलब आधा घंटा से ज़्यादा टाइम लगा होगा इसको फूलने में। और फिर उसके बाद ऐसा फूल रहा था, खूब सारा हवा ऐसा भर रहे थे। फिर इधर ना, इधर पे साइड पे ना सिर्फ़ एक ही इंसान, इसको क्या बोलते हैं आप कमेंट्स में बताइएगा, मैं नहीं जानती। मम्मा भी मेरे को नहीं बताई। ये ना ऐसा था कि थोड़ी दूर ऐसा राइड करके आते हवा में, मतलब उड़ के, फिर यहाँ पर लैंड कर देते थे, ऐसा था। और ऐसे चेयर जैसा ही था ये, जिसको मम्मा ना दूर से ऐसा कैप्चर करने की कोशिश की थी। और मतलब जो उड़ता होगा उसको अच्छा ही लगता होगा, मम्मा-पापा तो ट्राई नहीं किए, तो फिर ऐसा पता तो नहीं है। फिर ये देखिए वो उड़ गया, मैं उसी को कैप्चर करने की कोशिश करी थी, काफ़ी दूर तक ऐसा लेके जाता है। फिर अब हम लोग इधर फ़ोकस कर रहे थे, ये है कि मतलब अच्छे से फूल ही नहीं रहा था, बहुत टाइम तक खड़े थे। और इसके लिए ना जो मतलब ऐसा नहीं था कि दूर तक ऐसा जा रहा था, बस ऐसा था ऊपर कुछ हाइट तक लेके जा रहे थे, फिर नीचे ले आ रहे थे। तो उसके लिए भी ना 3-4 दिन पहले से बुकिंग हुई थी। मतलब जसपुर जंबूरिंग करके जो ये था ना, उसी में ही इसको मेनली ये किया गया था। और हम लोग ना उस जसपुर जंबूरिंग में तो नहीं गए थे, मगर ये लास्ट डे था जिसमें पिकनिक टाइप से सब कोई गए थे और ये सब चीज़ को भी एंजॉय कर ले रहे थे। तो इसको देखते-देखते ना काफ़ी शाम हो गया था, तो ऐसा हो रहा था कि मतलब एक टाइम में सिर्फ़ 2-3 लोग ही जा पा रहे थे, तो हम लोग तो थे मतलब सभी कोई मिला कर के 10-12 से भी अधिक लोग थे।
तो फिर हम लोग इसको बस देख लिए, उसके फिर बाद वापस आ गए। हम लोग इसमें मतलब चढ़ने का आनंद नहीं ले पाए। कभी अगर फ्यूचर में हुआ तो मैं मम्मा-पापा को इसमें लेके ज़रूर जाऊँगी। और बहुत ज़्यादा सेफ्टी का ध्यान रखा गया था। यहाँ पुलिस बल बहुत तैनात थे, फिर मेडिकल का भी सुविधा था। मतलब अगर कुछ भी होता ना, तो तुरंत-तुरंत ट्रीटमेंट वग़ैरह जो भी मिल जाता। लेकिन लकीली ऐसा कुछ भी नहीं हुआ और सब अच्छे से हो गया। और फिर उसके बाद यहाँ पर दिखा रहे थे कि कैसे उड़ेगा करके। ये उड़ा भी, बस इतना ही तक हम लोग देखे। उसके बाद फिर चलो सब कोई चलते हैं, शाम हो रही है, ठंडा है बहुत, ऐसा बोल के ना वापस आ गए। बस इतना ही देखे। उसके बाद ये देखिए सभी कोई अपने टू व्हीलर में निकल गए हैं। और आपको एक अच्छी बात बताऊँ, हम लोग के ग्रुप में जितने भी लोग थे ना, वो अंकल आंटी हों चाहे भैया दीदी, सॉरी बुआ और चाचू लोग थे, कोई भी कोट नहीं पहना था। मतलब स्वेटर वगैरह नहीं पकड़े थे। सिर्फ मम्मा पापा मैं बस रखे थे। और ना बड़े पापा लोगों का तो कार था, तो उन लोगों को ज़रूरत ही नहीं पड़ा। फिर ये हो गया, हम लोग बर्थडे पार्टी पे आए हैं। पता है किसका बर्थडे पार्टी है? ये है एवी बहना का बर्थडे पार्टी। और ना मैं यहाँ आने के बाद ना फर्स्ट टाइम नहीं मतलब अपने मन से केक खा रही थी। तो मौसी भी बड़ा खुश हो रही थी, मेरे को दे दी थी, लो खाओ ऐसे करके। यहाँ बड़ी मम्मी भी आई थी, आभा बड़ी मम्मी और एलिन दीदी और जीजू भी आए थे। और ये देखिए मेरी एवी बहना कितनी क्यूट लग रही है। और वो मौसी है, मौसी भी बड़ी क्यूट है। और ये देखो दीदी मेरे को देगी। अब और वो जो दीदी है ना जो हाथ खोल के खड़ी है, वो नैन्सी दीदी है, वो सबसे बड़ी दीदी है, पता है। और ये देखो मैं ना उनके साथ सबके साथ मिलके ऐसा गेम खेल रही थी। और पहली बात तो मेरे को बहुत सारे लोग दिखे थे। मतलब ऐसा है, मैं मम्मी और पापा बस तो रहते हैं, तो मेरे को हर रोज़ मम्मी और पापा का फेस देखना पड़ता है। तो अब क्या ही करती। तो मेरे को बड़ा खुशी हो रहा था और गए थे हम लोग। और ये लास्ट में ना हम लोग जो वोटिंग किए थे ना, ये उसका वीडियो है। तो आप लोग एंजॉय कीजिए।